वेलकम टू ऑल अगेन बाय जूम ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे डॉक्टर पूनम के साथ आज की नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो है। और इस वीडियो के अंदर हम हमारे हार्ट से रिलेटेड सर्कुलेशन की बहुत वो छोटे छोटे पॉइंट्स डिस्कस कर रहे हैं जो नॉर्मली बुक्स में स्पेशली नहीं दिए होते, लेकिन जनरली उनमें बच्चे कंफ्यूज होते हैं और उनमें एम्स जिपमर में रिगार्डिंग क्वेश्चंस आते हैं। ओके, तो इसका मतलब एम्स और जिपमर को अगर हम नीट के अंदर लें तो ऑब्वियसली ये किस में आने वाले हैं, नीट के अंदर आने वाले हैं। तो बी प्रिपेयर, ये वो क्वेश्चंस हैं जिनको जनरली बच्चे कंफ्यूज जनरली रहते हैं, तो उनको हम फटाफट सॉल्व करते हैं। वो कौन कौन से पॉइंट्स हैं, तो इस वीडियो के अंदर हम सबसे पहला मिसलेनियस जो पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं वो मिसलेनियस पॉइंट हमारा है कार्डिक आउटपुट के बारे में। हम इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ द ब्लड वॉल्यूम इन द कार्डिक साइकिल। बहुत सारे हम वॉल्यूम डिस्कस करेंगे, जैसे कि एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम है, स्ट्रोक वॉल्यूम है, कार्डिक आउटपुट कितनी होती है वो डिस्कस करेंगे। इसके बाद में हम हार्ट साउंड को डिस्कस करने वाले हैं कि हार्ट साउंड दो क्या होती हैं, उनमें क्या डिफरेंसेस होते हैं, क्या वो सेम होती हैं। उसके बाद में हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं व्हाट इज़ द ब्लड प्रेशर, नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है, ब्लड प्रेशर से पल्स कैसे जनरेट होती है, ब्लड प्रेशर को कैसे मेज़र करते हैं और पल्स को हम कैसे मेज़र करते हैं। क्लियर? तो ये सब कुछ इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फटाफट इस वीडियो को डिस्कस करते हैं, स्टार्ट करते हैं हमारे ब्लड वॉल्यूम के साथ। तो इसमें हम जो वॉल्यूम ऑफ द ब्लड इन कार्डिक साइकिल डिस्कस करने वाले हैं, उसमें फर्स्ट हमारा टॉपिक है एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। अब इस वर्ड को दोबारा पढ़िएगा, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब कि ये वॉल्यूम डायस्टोल के बाद में है। डायस्टोल का मतलब क्या होता है, रिलैक्सेशन के बाद में, कि रिलैक्सेशन के बाद में वॉल्यूम कितना बच जाता है। ऑब्वियसली वेंट्रिकल्स की बात हो रही है, तो इसमें एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम क्या है कि जब डायस्टोल होता है, जब रिलैक्सेशन होती है, तो देयर इज इंक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ वेंट्रिकल अबाउट 120 ml। कि रिलैक्सेशन के बाद में धीरे धीरे जो वेंट्रिकल है उसके अंदर अब उनका वॉल्यूम अप टू 120 ml हो जाता है वेंट्रिकल के बाद में। तो वेंट्रिकल जब पंप करके रिलैक्स कर रहे होते हैं, डायस्टोल जब उनके अंदर आ रहा होता है, तब भी वेंट्रिकल के अंदर जो वॉल्यूम ब्लड का प्रेजेंट है जो धीरे धीरे बढ़ जाता है वो होता है 120 ml। सिंपली बात ये याद रखिएगा कि वेंट्रिकल के अंदर ब्लड बच गया, इसका मतलब वेंट्रिकल ने जो सारा ब्लड पंप नहीं किया है वो कौन सा है, दैट इज द एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम एंड इट्स अमाउंट इज 120 ml। ओके, उसके बाद में हम पढ़ते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है। अभी हमने ये डिस्कस किया कि वेंट्रिकल के अंदर जब टोटल कंप्लीट डायस्टोल चल रहा था तो वेंट्रिकल में ब्लड कितना है। अब हम पढ़ेंगे स्ट्रोक वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम का मतलब कि ये वो वॉल्यूम है ड्यूरिंग सिस्टोल कॉन्ट्रैक्शन के बाद में जो वॉल्यूम डिक्रीज हो जाता है वेंट्रिकल के अंदर। या आप ये सिंपल ये कह सकते हैं कि जो अयोर्टा है या जो पल्मोनरी ट्रंक है उसके अंदर पंप करने के बाद में जो ब्लड बच गया है अब भी किसके अंदर वेंट्रिकल्स के अंदर। तो ड्यूरिंग सिस्टोल कॉन्ट्रैक्शन के टाइम द वॉल्यूम डिक्रीज इन द वेंट्रिकल एंड दैट इज द 70 ml। या आप ये कह सकते हैं कि इट इज द अमाउंट ऑफ द ब्लड दैट इज पम्प्ड बाय द वेंट्रिकल इनटू द अयोर्टा आफ्टर द ए स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन या ए स्ट्रॉन्ग सिस्टोल। क्लियर? तो इसकी अमाउंट कितनी होती है, इट इज 70 ml। इसका मतलब 120 ml था, 70 ml पंप हो गया है और बचा हुआ जो होता है वो होता है एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। तो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम क्या है, द रिमेनिंग वॉल्यूम ऑफ द ब्लड दैट इज रिमेन इन ईच वेंट्रिकल आफ्टर ए स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन या आफ्टर ए स्ट्रॉन्ग सिस्टोल। और इस ये लगभग कितना हो गया, ऑब्वियसली 120 यहाँ था, 70 यहाँ है, तो ऑब्वियसली कितना बच जाएगा, दैट इज 50। अब अगेन मैं डिस्कस करती हूँ कि जो वेंट्रिकल है, वेंट्रिकल्स जब कंप्लीट डायस्टोल खत्म होता है तो वेंट्रिकल भरे हुए होते हैं। आप सपोज कीजिएगा 120 ml से, अब उसमें से पंप कर दिया जाता है अयोर्टा के अंदर, दैट इज ऑफ 70 ml, लेकिन बच गया है अब भी कितना, दैट इज ऑफ 50 ml। ओके, अब हम पढ़ते हैं इजेक्शन फ्रैक्शन। कि इजेक्शन फ्रैक्शन का मतलब टोटल कितना था, उसमें से कितना अयोर्टा के अंदर चला गया और कितना बचा हुआ है। तो टोटल और बचे हुए का फ्रैक्शन से हम कितना निकाल सकते हैं, इजेक्शन फ्रैक्शन। तो इजेक्शन फ्रैक्शन क्या है, दिस इज द फ्रैक्शन ऑफ एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम विच इज इजेक्टेड आउट। कि टोटल जो वॉल्यूम था और टोटल कितना था 120 क्या था एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम
एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम के अंदर से कितना बच गया है, वो है इजेक्शन फ्रैक्शन विच इज। तो इजेक्शन फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं हम, स्ट्रोक वॉल्यूम, क्योंकि स्ट्रोक वॉल्यूम ही क्या करते हैं हम, पंप करते हैं, किस में से, टोटल में से, फिर टोटल कितना था और पंप कितना कर दिया, वो क्या आ जाएगा, फ्रैक्शन आ जाता है, और उसी फ्रैक्शन को हम क्या बोलते हैं, इजेक्शन फ्रैक्शन। तो यहाँ पे सिस्टोलिक वॉल्यूम हमारा कितना था, सिस्टोलिक वॉल्यूम सॉरी स्ट्रोक वॉल्यूम इज 70 ml एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम कितना था हमारा 120 ml। तो ये कितना आ जाता है हमारा इजेक्शन फ्रैक्शन 70/120, इट इज इक्वल टू द इजेक्शन फ्रैक्शन। ओके, अब हम देखते हैं कार्डिक आउटपुट क्या होती है और कार्डिक आउटपुट को हम कैसे मेजर करते हैं। कार्डिक आउटपुट क्या है, एक पंप में हार्ट जब एक बार पंप करता है तो कितना ब्लड उसका पंप हो जाता है पूरी बॉडी के अंदर। तो लेकिन ये तो सिर्फ था इजेक्शन, लेकिन कार्डिक आउटपुट क्या है, अमाउंट ऑफ ब्लड पंप बाय ईच वेंट्रिकल पर मिनट, नॉट इन द वन पंप। मैंने वन पंप को क्या बोला है, एक बार पंपिंग को बोला था, हमने इजेक्शन फ्रैक्शन निकाल लिया था। लेकिन अगर इसी को हम मिनट के हिसाब से डिस्कस कर लें तो वो हो जाता है हमारा इजेक्शन फ्रैक्शन, कार्डिक आउटपुट। तो अभी इजेक्शन फ्रैक्शन कितना निकल था कि टोटल स्ट्रोक वॉल्यूम जो है वो हमारा कितना आया था, दैट इज ऑफ 70। हमने 70 ml पंप किया था और इसी 70 ml को अगर हम 1 मिनट में निकालें तो 1 मिनट में हमारा हार्ट कितनी बार पंप करता है, 72 टाइम। तो इसको कैसे निकालते हैं, सिंपल, आपको समझ आ ही गया होगा। कार्डिक आउटपुट क्या है, इट इज द अमाउंट ऑफ ब्लड दैट इज पंप बाय वेंट्रिकल आफ्टर ए स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन इनटू द अयोर्टा। तो ये किसके बराबर होता है कार्डिक आउटपुट, स्ट्रोक वॉल्यूम इंटू द हार्ट रेट। और स्ट्रोक वॉल्यूम कितना था, ये तो यही स्ट्रोक वॉल्यूम ही तो वो वॉल्यूम था ना जिसको हम पंप करते हैं पूरे के पूरे अयोर्टा में। तो स्ट्रोक वॉल्यूम हमारा होता है दैट इज 70 ml। और स्ट्रोक वॉल्यूम को कैसे निकाला था, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम 120 ml एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम 50 ml, स्ट्रोक वॉल्यूम कितना 70 ml। तो कार्डिक आउटपुट कितनी हो गई 70 ml इंटू 72 टाइम पर मिनट के हिसाब से ना, तो ये लगभग कितना आ जाता है 5 लीटर से 5.5 लीटर आता है। तो इसका मतलब 1 मिनट के अंदर हमारी बॉडी का पूरा ब्लड जो है वो हार्ट के अंदर से सर्कुलेट हो जाता है। क्लियर, तो ये थी आपकी कार्डिक आउटपुट। ओके, अब हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट टॉपिक, हमारा हार्ट साउंड क्या होता है। जब हमारा हार्ट पंप कर रहा होता है ना तो उसमें से साउंड निकलती है लब डब लब डब। लब साउंड S1 साउंड है, हार्ट की फर्स्ट साउंड है। डब जो छोटी सी पतली सी होती है, शार्प होती है, वो हार्ट की सेकंड साउंड होती है। तो अब हम इसमें डिस्कस करते हैं कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। एक बार क्वेश्चन आया था इसीलिए मैं इसको इसमें डिस्कस कर रही हूँ। तो जो हार्ट साउंड है उसको हम सुनते कैसे हैं, डॉक्टर इसको किससे सुनते हैं, दीज आर रियली ऑब्जर्व्ड एंड फील बाय द स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप से डॉक्टर इसको ऑब्जर्व करता है एंड दिस स्टेथोस्कोप इज डिस्कवर्ड बाय लिनेक ने इसको डिस्कवर किया था। तो हम डिस्कस करते हैं डिफरेंसेस बिटवीन द लब एंड डब। लब साउंड बहुत लेजी सी साउंड होती है, बहुत देर तक बोले वाली साउंड होती है और बहुत ज़्यादा टाइम लेती है। लेकिन डब साउंड शार्प होती है, इसकी पिचनेस क्या होती है, ज़्यादा होती है और ये कम टाइम लेती है और इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है, टाइम कम हो जाता है। और डब के अंदर टाइम ज़्यादा हो जाता है, इसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। क्लियर, ओके। तो अब एक बार ये ग्राफ से दिखा दिया है मैंने, लब साउंड में टाइम ज़्यादा है, इंटेंसिटी कम है, लेकिन डब में टाइम कम है तो इंटेंसिटी ज़्यादा हो जाती है। जो लब साउंड होती है वो डल होती है और लंबी होती है, प्रोलॉन्ग्ड, इट रिक्वायर 0.15 सेकेंड, इसका मतलब कि। और जो डब साउंड होती है वो शार्प होती है, कम टाइम लेने वाली होती है और इसकी हाई पिच होती है एंड इट कंज्यूम 0.1 सेकेंड ओनली। ओके, और जो लब साउंड होती है वो कब प्रोड्यूस होती है, इट इज एट द क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल, मतलब जब बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वॉल जब बंद हो रहे होते हैं तब लब साउंड प्रोड्यूस होती है। डब कब होती है, व्हेन द ब्लड इज पंप इनटू द एओर्टा एंड पल्मोनरी ट्रंक, तो उनके बेस के नीचे प्रेजेंट सेमिलुनर वॉल के क्लोज होने से साउंड प्रोड्यूस होती है डब। ठीक है, ओके। उसके बाद में हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, इसके अंदर ब्लड प्रेशर क्या है। तो ये जो ब्लड प्रेशर है, ये ब्लड प्रेशर इज द प्रेशर दैट इज एक्सर्टेड बाय द ब्लड इनटू द आर्टरीज ऑफ अवर बॉडी। हमारी बॉडी के अंदर जो आर्टरीज हैं उनसे जो हार्ट साउंड
उनसे जो उनके अंदर जो ब्लड उनके अगेंस्ट प्रेशर लगाता है, मान लीजिए कि कोई पाइप है उसमें से कोई फ्लूइड जा रहा होता है, तो वो फ्लूइड उसकी बॉडी की ऊपर क्या लगाता है, फोर्स लगाता है, और उसी को हम मेजर करते हैं एज ए ब्लड प्रेशर। तो ब्लड प्रेशर क्या, इट इज द प्रेशर दैट इज एक्सर्टेड बाय द ब्लड ऑन द इलास्टिक वॉल ऑफ द आर्टरीज। और जब कॉन्ट्रैक्शन होता है तब हार्ट इज ऑल्सो ए मॉडिफाइड ब्लड वेसल ना। तो पहला आता है इसमें सिस्टोलिक प्रेशर। तो सिस्टोलिक प्रेशर क्या होता है, व्हेन हार्ट के अंदर कॉन्ट्रैक्शन होती है तब भी हार्ट के अंदर एक प्रेशर क्रिएट होता है, और उसको बोलते हैं 120 mmHg। ये होता है नॉर्मल हेल्थी पर्सन का। डायस्टोलिक जब हार्ट रिलैक्स कर रहा होता है तब भी उसकी वॉल्स के अगेंस्ट ब्लड प्रेशर क्रिएट करता है, दैट इज द 80 mmHg। लेकिन ये 120 mmHg अगर हाइपरटेंशन का केस है, अगर ज़्यादा एज होती है तो ये लगभग 140 तक चला जाता है, और अगर हाइपोटेंशन की कंडीशन है तो ये 110 से भी कम चला जाता है। डायस्टोलिक प्रेशर रिलैक्सेशन वाला प्रेशर है, तो इसमें कितना होता है, इसमें धीरे धीरे ब्लड आ रहा होता है हार्ट के अंदर, एंड इट इज 80 mmHg। हाइपरटेंशन के केस में ये 90 चला जाता है, हाइपोटेंशन के केस में ये 70 से भी नीचे चला जाता है। क्लियर भाई? ओके। और जो ब्लड प्रेशर है इसको हम किससे ऑब्जर्व करते हैं, बाय द स्फिग्नोमैनोमीटर। और कहाँ ऑब्जर्व करते हैं, या तो इसको जो हमारा ब्लड प्रेशर है या तो ब्रेंकियल आर्टरी से या फिर रेडियल आर्टरी से इसको हम ऑब्जर्व करते हैं। क्लियर? अब हम डिस्कस करते हैं कि पल्स क्या होती है, ब्लड प्रेशर और पल्स में क्या डिफरेंस होता है, रियल में पल्स क्या है। इट इज द डिफरेंस। पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि पल्स जो है वो कहाँ ऑब्जर्व करती है। सेम पल्स को या तो यहाँ से ऑब्जर्व किया जाता है या फिर यहाँ से ऑब्जर्व किया जाता है, कई बार इसको यहाँ से भी ऑब्जर्व कर लिया जाता है। तो पल्स इज फेल्ट इन द रेडियल आर्टरी, ऑल्सो इन द नेक। ओके, एंड वी मेक ए ग्राफ। हम पल्स का ग्राफ बना सकते हैं, और उस बने हुए ग्राफ को कौन इंस्ट्रूमेंट बनाता है, इट इज मेड बाय द स्फिग्मोग्राफ। स्फिग्मोग्राफ जो होता है वो पल्स का ग्राफ होता है। ओके, अब हम देखते हैं कि पल्स प्रेशर क्या होता है। पल्स प्रेशर कहाँ से आ गया, देखिए आप यहाँ पे देखिए, देयर इज 2 टाइप ऑफ द प्रेशर, सिस्टोलिक प्रेशर एंड डायस्टोलिक प्रेशर। अगर हम इन दोनों प्रेशर के बीच में डिफरेंस देखें तो वो जो डिफरेंस क्रिएट होता है वही रियल में क्या होता है, पल्स प्रेशर होता है। तो पल्स प्रेशर क्या, प्रेशर डिफरेंस विच जनरेट ए पल्स, एक ऐसा डिफरेंस जिसकी वजह से एक पल्स क्रिएट होती है। ओके, रियल में यू आर रियली ऑब्जर्विंग कि व्हाट इज द पल्स एंड व्हाट इज द ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर अलग अलग है, सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, लेकिन उनके बीच का जो डिफरेंस है दैट इज नोन एज द पल्स प्रेशर। ओके, और ये जो पल्स प्रेशर है इसको भी हम स्फिग्मोमेमोग्राफ की फॉर्म में हम डिपिक्ट कर सकते हैं। क्लियर भाई? तो इस वीडियो के अंदर मैंने बहुत इंपॉर्टेंट फ्यू पॉइंट्स डिस्कस किए हैं, जैसे कि आपका वॉल्यूम्स, जैसे कि आपकी हार्ट की साउंड्स, एंड द लास्ट में जो डिस्कस किया है हमने, एंड दैट इज द ब्लड प्रेशर विद द हार्ट की पल्स क्या होती है। क्लियर भी? सो इसके अलावा नेक्स्ट जो वीडियो होगी उसमें हम हार्ट से रिलेटेड सभी की सभी डिजीज़ को डिस्कस करेंगे, और वो सभी इंस्ट्रूमेंट डिस्कस करेंगे जो हार्ट के अंदर उन प्रॉब्लम्स को क्योर करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। क्लियर भी? सो ये वीडियो आपको कैसी लगी बेटा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। थैंक यू।